मंगरौल बारा मार्ग पर सड़क किनारे भुट्टे सेकने वाले दुकानदार लोगों को आकर्षित कर रहे हैं। जी आपको बता दें, कोयले पर सिकते भुट्टों की खुशबू राहगीरों को रुकने पर मजबूर कर रही है। इसके अलावा आंवला उत्पादों के साथ भुट्टों की बिक्री भी बढ़ गई है। ये नजारा इन दिनों लोगों के बीच कुछ आकर्षण बना हुआ है।